मुझे एक ऐसे मजबूत और तगड़े मशीन की ज़रूरत थी जो शक्तिशाली भी हो और मेरी उम्मीद पर खरा उतरे। मेरी तलाश पूरी हुई बॉश 6500 प्रोफेशनल प्लेनर के साथ। इसकी शक्तिशाली और टिकाऊ 650 वाट की मोटर अनेक प्रकार की लकड़ी की चीज़ों को प्लेन करती है। अब मेरे लिए हर लकड़ी का काम इतना ही आसान हो गया है जितना पहले मुश्किल होता था। इस मशीन में दाएं या बाएं हाथ से काम करने वाले लोगों के लिए एक सुविधा वाली लॉक ऑन स्विच है। इसे बेहतर पकड़, अधिक आराम और शानदार प्लेनिंग के लिए तैयार किया गया और लकड़ी पर मिले बेहतरीन फिनिश बड़े आराम से। इसकी एक और खासियत ये भी है कि काम करते वक्त लकड़ियों के बीच में ब्लेड नहीं आता। इसका डस्ट इंजेक्शन इतना बेहतरीन है कि काम करने की जगह साफ रहती है। इस मशीन की एक्सेसरीज बहुत बढ़िया है। इसकी 0 से 9 मिलीमीटर रिवेटिंग गहराई वाली HSS ब्लेड को आसानी से धाराधार किया जा सकता है। इसकी मरम्मत में बहुत कम खर्च है और इसकी सर्विसिंग कहीं भी आसानी से हो जाती है। अब मैं क्या बोलूँ, बॉश का ये प्लेनर बारीक से बारीक चीज़ों को भी प्लेन कर देता है और हम जैसे लोग जो इसे रोज़ इस्तेमाल करते हैं बहुत खुश हैं। और मैं बहुत खुश हूँ कि बॉश ने इसको इतना किफ़ायती बनाया है।